अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर अहमद मदीना सब्सक्राइब हज़रत के मुताबिक इमामुल कलामुल इमाम अहमद रज़ा खान फजल बरेलवी अलैहि रिज़वान के लिखित नातेबाग समाप्त फरमाएं। सारा मजमा मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह और मोहब्बत से कह दीजिए या रसूल अल्लाह। मैं कलाम हज़रत के दो तीन शेर करो मुलाज़ा फरमा लीजिए। कि निमती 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 कलाम आला हज़रत अगर कोई पसंद करता है तो कह दीजिए सुभान अल्लाह। कि निमती बात कभी सब कि जानो